Hi dear students, how are you all? I hope you will fine and I welcome you to the science class for class 7th, and today we are going to learn the remaining thing of chapter 9, that is soil. So without wasting time, let's get started. So we have learned that the soil is very important in our daily life. It is important for agriculture, it is important for food, it is important for shelter, clothing and habitat. So we can say that if there is no soil, no life, okay? Yes. Then we saw the formation of soil. So we saw that there are a number of factors which are responsible for formation of soil, like soil temperature change, then living organism, then wind, then frost and water. All these are contribute to the formation of soil. Okay. Then we saw the soil profile. That soil has a different layer. That is a topsoil, subsoil, and parent rock or sea horizon. Okay, and it has a different properties. Today we are going to learn the composition of soil, means what are the soil is made up of. Okay, so before that, we have already discussed that soil is formed by the chemical and physical process. Okay. And soil is formed by the parent rock. Okay, yes. Soil has a different component. What are the component? Like soil particles, okay, and humus, then soil water, soil air, and soil organisms. So these are the different component which are involved or which are present in soil. ये सब चीज़ें हमारे soil में present होती हैं. Soil particles, humus, soil water, air, and organisms. So we will see one by one. So soil particle and soil types. A soil particle, a soil has a different size of particles in it. Okay, so depending upon the size of particles, okay, if the soil has a bigger particle, then we call it as a gravel. If the soil has a medium size particle or little smaller particles, then we call it as a sand. Okay, and if the soil has a very fine particle, then we call it as a silt or clay. Okay, yes. So here you can say the soil type soil can be categorized into sandy soil, loamy soil, and clay soil. Okay, so those soil which has a bigger particle of soil, okay, जिसमें बड़े बड़े particles होते हैं, okay, वो होता है sandy soil. Okay, yes, एक वो होता है जिसमें काफी बड़े बड़े हो गए particles, एक वो होता है कि जिसमें काफी छोटे छोटे particles होते हैं, ठीक है, in which the soil has a very fine particle, those soil are called clayless soil. ठीक है, yes, then the soil which has a mixture of both, okay, which has a medium sized particle, okay, which has a bigger particle, and which has a fine particle, means very small particles, so this soil will be called as a loamy soil. Okay, so tell me which soil will hold much water. Okay, obviously this sandy soil, okay, it has a bigger particle, so it cannot hold the water. The water will be drained off to the down. Okay, yes. So water holding capacity, यानी जो sandy soil होता है उसमें जो water holding capacity होती है, यानी इस पर अगर पानी गिराएंगे तो फटाक से नीचे चला जाता है ना, yes. वहीं पे अगर जो fine particles होता है इसमें थोड़ा भी space नहीं होता है, काफ़ी इसमें जो जहाँ पे काफ़ी स्पेस होता है इसमें काफ़ी कम स्पेस होता है, और इसमें अगर पानी गिराते हैं तो वो ऊपर ही ऐसे रह जाता है, ठीक है, ये नीचे नहीं जा पाता है, तो इसमें क्या होता है, पानी लग जाता है ऊपर और इसमें पानी नीचे चला जाता है. लेकिन जो लोमी सॉइल है इसमें क्या है, इसमें दोनों का मिक्सचर है, बड़े बड़े भी पार्टिकल्स भी हैं और छोटे पार्टिकल्स भी हैं, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसमें स्पेस रहता है लेकिन उतना नहीं रहता है, ठीक है, ये थोड़े मोड़े स्पेस भी रहता है, थोड़ा मोड़ा भरा भी रहता है, तो क्या होता है, इसमें थोड़ा पानी रुक जाता है, ठीक है, तो इस तरह से, और इसके अंदर जो स्पेस होता है इसमें एयर भी फिल होता है, ठीक है, तो जो एयर फिल होता है, ठीक है, दिस इज ओके, सो यहाँ पे पानी क्या हुआ, यहाँ पे पानी काफ़ी कम हो गया, यहाँ पे वाटर
पानी जो काफ़ी ज़्यादा हो गया, और यहाँ पे इक्वल अमाउंट में, ठीक है। अगर वाटर की बात करते हैं, वाटर, सो वाटर हियर इज़ वेरी लेस, वाटर हियर इज़ वेरी लेस एंड हियर वाटर इज़ वेरी हाई। यहाँ पे वाटर ऊपर ही रह जाएगा और यहाँ पे वाटर नीचे चला जाएगा, ठीक है, यस। और यहाँ पे जो वाटर है वो थोड़ा बहुत रहेगा, ठीक है, इसके अंदर, मिट्टी के अंदर थोड़ा बहुत वाटर रहेगा। एयर की बात करें, इफ़ यू टॉक अबाउट एयर, सो इसमें काफ़ी स्पेस है, इसमें इसके जो पार्टिकल्स है बड़े बड़े हैं, इसके में काफ़ी स्पेस रहता है, तो यहाँ पे एयर प्रेजेंट काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में रहता है, पानी कम रहता है और एयर ज़्यादा रहता है। यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा रहता है और सिंस इसके जो पार्टिकल है काफ़ी नज़दीक नज़दीक है, तो यहाँ पे एयर जो है वो काफ़ी, जो सॉइल है, सॉइल के अंदर अगर देखा है इसे, तो इसके अंदर पूरी भरी हुई है, इसमें देयर इज नो स्पेस इन दैट, ओके। सो यहाँ पे जो एयर है वो काफ़ी कम होता है, लेकिन यहाँ पे एयर भी इक्वल अमाउंट में रहता है, क्यों? क्योंकि इसमें बोथ, इट इज़ अ मिक्सर ऑफ बोथ बिग पार्टिकल्स एज वेल एज स्मॉल पार्टिकल्स, बिगर पार्टिकल्स एज वेल एज स्मॉल पार्टिकल्स, सो दोनों होते हैं, तो इसमें एयर और वाटर दोनों होता है, जो दोनों ही जरूरी हैं एक प्लांट की ग्रोथ के लिए, ठीक है। दैट इज़ वाई जो लोमी है, दिस इज कॉल्ड द बेस्ट सूटेड फॉर प्लांट ग्रोथ, ओके। प्लांट ग्रोथ के लिए लोमी सॉइल इज बेस्ट, ओके, यस। नाउ ह्यूमस, ओके, वन मोर थिंग, सिंस ये जो क्लेले सॉइल है ये काफ़ी फाइन होती है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की सॉइल होती है, इसमें काफ़ी जो बड़े पार्टिकल्स है वो प्रेजेंट नहीं होते हैं, तो ये जो सॉइल होती है ये जो मिट्टी के पॉट बनाए जाते हैं उसके लिए दिस क्ले सॉइल इज़ वेरी गुड, ओके, यस। द नेक्स्ट इज ह्यूमस, व्हाट यू मीन बाय ह्यूमस, ह्यूमस इट मीन्स दैट द प्रेजेंस ऑफ वेस्ट ऑफ प्लांट्स एज वेल एज एनिमल्स, ओके। सो वी जो भी प्लांट और एनिमल्स के जो वेस्ट और रिमेन्स हैं सॉइल में अगर प्रेजेंट होते हैं, तो वो सॉइल में ह्यूमस की जो कंटेंट है वो बढ़ जाती है, ठीक है, यस। और जो सॉइल में जो भी सॉइल की टॉप लेयर होती है वहाँ पे, अगर ये सॉइल है तो जो सॉइल की टॉप लेयर होती है वहाँ पे ह्यूमस ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है, और इसकी जिसकी वजह से इसका जो कलर होता है वो ब्लैक कलर का होता है, ठीक है, यस। और इट इज़ वेरी गुड फॉर द प्लांट्स, ओके, फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स, ओके, यस। नाउ द सॉइल वाटर, ओके, सॉइल वाटर, सो सॉइल डिपेंडिंग अपॉन द टेक्सचर ऑफ सॉइल इट हैज़ अ डिफरेंट कैपेसिटी ऑफ होल्डिंग वाटर, ठीक है। सो जो हमने पढ़ा है यहाँ पे, हमने जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जो सैंडी सॉइल है इट हैज़ अ बिगर पार्टिकल्स, ठीक है, इसमें बिगर पार्टिकल्स होते हैं और इसमें जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है काफ़ी कम होती है, तो जो पानी होता है वो बहुत सारा पानी तो नीचे चला जाता है ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है, और ये इसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम होती है, इसमें पानी बहुत ही कम होता है, ठीक है। यहाँ पे जो पार्टिकल्स है वो काफ़ी फाइन है, काफ़ी छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, और इसके लिए यहाँ पे स्पेस नहीं रहता है नीचे जाने के लिए, जो पानी है वो ऊपर ही लॉक्ड हो जाता है, वो ऊपर ही रह जाता है, ठीक है, तो इसमें नीचे पानी नहीं आ पाता है, ठीक है, तो यहाँ पे पानी काफ़ी कम, यहाँ पे पानी जो है ऊपर ही रह जाता है, यहाँ पे पानी कम बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो लोमी होता है इसमें जो वाटर अब्जॉर्ब की कैपेसिटी है वो ज़्यादा होती है, ठीक है, यस, ओके। सो वी कैन डू एक्सपेरिमेंट टू प्रूव इट, ओके। हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे तीन फनल ले सकते हैं, ठीक है, और तीनों में एक में क्लेले सॉइल डालते हैं जो कि काफ़ी एकदम फाइन पार्टिकल वाली मिट्टी है, ओके, देन वी हैव अ सिल्ट और वी हैव अ लोम सॉइल एंड वी हैव अ सैंड। तो सैंड में क्या है, बड़े बड़े पार्टिकल्स, जितने पानी डालेंगे वो पूरे का पूरा नीचे आएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें सबसे ज़्यादा पानी है, मतलब कि जितना पानी हम लोगों ने ऊपर डाला है वो पूरा का पूरा नीचे आ गया है। इसमें काफ़ी कम है, इसका मतलब कि इसने जो क्ले सॉइल है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट तक पानी इसने होल्ड करके रखा है, और जो सिल्ट है इसमें थोड़े बहुत पानी इधर रुका है और थोड़ा बहुत इधर आ गया है, यानी ये जो है मीडियम जो बीच वाला है वो मीडियम जो बीच का काम कर रहा है, ठीक है, यस। द नेक्स्ट इज सॉइल एयर, यस। सो जो सॉइल के बीच में स्पेस होते हैं वहाँ पे
जो एयर होता है वो प्रेजेंट होगा, और जो सॉइल के बीच में स्पेस ही नहीं होगा वहाँ पे एयर प्रेजेंट नहीं होगा। तो जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जो लो सैंडी सॉइल होता है यहाँ पे बड़े बड़े पार्टिकल्स होते हैं, और यहाँ पे इट हैज़ अ मच स्पेस इन बिटवीन द पार्टिकल्स, ओके, और इसलिए यहाँ पे एयर जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। यहाँ पे जो इस पार्टिकल्स वो काफ़ी छोटे छोटे होते हैं और ये काफ़ी नज़दीक होते हैं, इसलिए स्पेस नहीं होता इनके बीच में, और यहाँ पे जो एयर होता है वो काफ़ी कम होता है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होता है और यहाँ पे काफ़ी कम होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो होता है, सिंस ये दोनों का मिक्सचर है, इसमें सब तरह के पार्टिकल्स होते हैं बड़े छोटे दोनों, तो इसमें थोड़े इसमें जो मीडियम अमाउंट का या सफिशेंट अमाउंट का बोल सकते हैं एयर प्रेजेंट होता है, ठीक है। यस, द नेक्स्ट इज सॉइल ऑर्गेनिज्म। सो इन अ सॉइल देर आर डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स लाइक अर्थवॉर्म, देन बैक्टीरिया, देन सेंटीपेड, ओके। सो दीज आर डिफरेंट ऑर्गेनिज्म विच आर प्रेजेंट इन द सॉइल, ओके, एंड विच मेक द सॉइल वेरी फर्टाइल, ठीक है। अभी जो सॉइल है इसको ये लोग क्या करते हैं, इसमें ये दे लिव इन द वाटर, ठीक है। जब ये वाटर में सॉइल में ये लोग रहते हैं तो इसको काफ़ी फर्टाइल बनाते हैं, ठीक है। डेड और जो भी रिमेन्स होते हैं उनको कन्वर्ट कर देते हैं सॉइल में, ओके। सो ये हो गया सॉइल ऑर्गेनिज्म। नाउ सॉइल कलर। सो डिपेंडिंग अपॉन द टेक्सचर ऑफ सॉइल, यानी सॉइल में सॉइल का टाइप कैसा है, उसके पार्टिकल्स कैसे हैं, उसमें कैसा मिनरल्स है, उस हिसाब से उसके कलर्स भी चेंज होता है। जैसे कि जो भी सॉइल में ह्यूमस ज़्यादा होता है, जो भी सॉइल में ह्यूमस ज़्यादा होगा उसका जो कलर होगा मोस्टली वो ब्लैक होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि इसमें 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 ह्यूमस का कंटेंट ज़्यादा है, ठीक है। और जो जितना लाइट हो गया, इसमें थोड़ा भी ह्यूमस नहीं है, इसमें थोड़ा भी ह्यूमस नहीं है, इसमें थोड़ा भी ह्यूमस नहीं है, ठीक है। जो रेड होता है इसमें आयन का ओर होता है, ठीक है, आयन जो मेटल होता है उसका ओर होता है जो रेड सॉइल होती है, ठीक है। यस, सो इस तरह से जो सॉइल का कलर फॉर्म होता है, ठीक है। यस, तो जो सॉइल का कलर है उसके बारे में बताता है वो किस तरह, उसका क्या टाइप है, वो किस तरह की सॉइल है, ओके। यस, नाउ द नेक्स्ट इज सॉइल एंड क्रॉप, ओके। सो डिपेंडिंग अपॉन, वी हैव ऑलरेडी लर्न द टाइप ऑफ सॉइल, ओके। सो विच इज क्लेले, लोमी एंड सैंडी सॉइल, ओके। सो जो क्लेले सॉइल होती है, यानी जिसमें ज़्यादा ही जो सॉइल होती है जिसमें बहुत ज़्यादा वाटर लॉक्ड होता है, जो पानी को नीचे नहीं जाने देता है, वैसे सॉइल में कौन कौन से होंगे, ऑब्वियसली जो पैडी होता है यानी जो धान की क्रॉप होती है वो ज़्यादा होगा, ठीक है। देन जो वीट होता है, जो ग्राम होता है, यानी जो हमारे एरिया में मिलता है सॉइल, वो दैट इज़ द क्लेले सॉइल, ओके। यस, देन एक हो गया सैंडी सॉइल, जो यानी जो सैंड वाला सॉइल होता है जहाँ पे पानी जैसे ही बारिश होती है, जैसे ही पानी आता है वो नीचे चला जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे जहाँ पे पानी कम होता है वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे वेजिटेबल्स जैसे कि कैरेट, जैसे कि रेडिश, ओके, जैसे कि वाटरमेलन, सो ऑल दीज वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स दे ग्रो इन द सैंडी सॉइल, ओके, क्योंकि उनको पानी की कम जरूरत पड़ती है और वैसे एरिया में हो सकते हैं। जैसे कि पोटैटो क्या होता है, ये सॉइल के अंदर होता है और सॉइल के अंदर ग्रो करता है, और जितने ही सॉइल में स्पेस ज़्यादा होगा वो अच्छे से ग्रो करेंगे, तो दैट इज़ वाई इट इज़ गुड ग्रो इन सॉइल, सैंडी सॉइल, ओके। यस, देन लोमी एंड सैंडी लोम, जो कि थोड़ा इसका मिक्सचर हो सकता है, या जो लोमी होता है उसमें क्या होता है, जो पल्सेस होती हैं, जो मूंग हो गया, जो अरहर हो गया, ठीक है, सो वो ज़्यादा अच्छी तरह से ग्रो करती हैं लोमी सॉइल में, ओके। यस, देन जो कॉटन होता है वो लोमी सॉइल या सैंडी लोमी सॉइल में अच्छे से ग्रो करता है। सो दीज वर द क्रॉप्स एंड सॉइल, ओके। सो हियर यू हैव सम क्वेश्चन, ट्राई टू अटेम्प्ट इट, लाइक विच सॉइल हैज बिगर स्पेस, यस, देन विच सॉइल इज बेस्ट सुटेड फॉर प्लांट, एंड विच सॉइल इज बेस्ट फॉर मेकिंग पॉट्स, ओके। सो यस, सो ट्राई टू आंसर देम, थैंक यू सो मच, कीप स्टडिंग, बाय बाय।